नाम है आपका? मेरा नाम विजय कुमार है। क्या कहना चाहते हैं, क्या देखा आपने? ये देखा कि हमने जहाँ रामलीला खेलते थे वहाँ ग्राउंड में हम खड़े थे, सामने से ट्रेन गुजर रही है उधर, मतलब कि सिद्धू की पत्नी है ना, जो उसको इंतजार में लेट हो गया। 7:20 में उसको आग लगाई, 7:20 में उधर से ट्रेन आ गई, उधर से आग लगा गई। ठीक है। दोनों बराबर हो गए। इस घर में मातम छाया हुआ है और परिजन परिवार से अफसोस करने आ रहे हैं, आंखों से आंसू नहीं बंद हो रहे। परिवार से साया उठ गया। 8 महीने की बेटी है। दलबीर पतंगे बनाने का काम करता था और इससे अपने परिवार का गुजारा करता था, साथ ही वो रामलीला में भी सेवा करता था। अब परिवार की यही मांग है कि उनके परिवार को इंसाफ कौन देगा। कम से कम अभी तक प्रशासन की तरफ से किसी के खिलाफ कार्रवाई नहीं